नमस्कार। कभी सोचा है कि हमारा शरीर हमसे कैसे बात करता है? असल में वो हमेशा बात करता है। हमें बस उसकी भाषा सीखने की जरूरत है। आज हम एक ऐसी ही भाषा सीखने वाले हैं, हमारे फेफड़ों की, उनकी अपनी एक गुप्त भाषा। चलिए पता लगाते हैं कि हर सांस के साथ वो कौन सी कहानियां सुनाते हैं। तो क्या होता अगर हमारे फेफड़े सच में बात कर सकते? मतलब सीधे सीधे बता पाते कि अरे सुनो, यहाँ थोड़ी सूजन है, या उफ, यहाँ कुछ लिक्विड भर गया है। मजेदार है ना? बस यही सवाल है जो हमें इस पूरी पड़ताल की तह तक ले जाएगा। और जानते हैं सच क्या है? वो वाकई बात करते हैं। हर एक सांस जो हम लेते हैं ना, वो एक सुराग है। और डॉक्टर्स वो किसी जासूस से कम नहीं होते। वो इन आवाज़ों को सुनते हैं, इनकी भाषा को डिकोड करते हैं और अंदर की पहेली को सुलझाते हैं। तो चलिए हम भी आज के लिए ऑडियो डिटेक्टिव बन जाते हैं और इस भाषा को समझने की कोशिश करते हैं। तो हमारी जासूसी शुरू होती है कुछ सबसे तेज और साफ सुरागों से। ये कुछ सूखी, चटकने वाली आवाजें हैं जिन्हें अनदेखा करना लगभग नामुमकिन है। पहला सुराग है प्लूरल फ्रिक्शन रब। ये एक धीमी लेकिन बहुत ही कठोर घिसने जैसी आवाज है। देखिए, हमारे फेफड़ों के चारों ओर एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है जिसे प्लूरा कहते हैं। जब इसमें सूजन आ जाती है तो ये दोनों परतें एक दूसरे से रगड़ खाने लगती हैं और बस यही आवाज पैदा होती है। अच्छा, इस आवाज को महसूस करने का सबसे अच्छा तरीका जानना है? कल्पना कीजिए, ताज़ी बर्फ गिरी है और कोई उस पर अपने जूतों से चल रहा है। वो जो कर कर की आवाज आती है ना, बिल्कुल वैसी ही। इस एक तुलना से ये आवाज हमेशा के लिए याद रह जाएगी। तो ये सुराग हमें क्या बताता है? ये सीधा सीधा प्लूराइटिस की तरफ इशारा करता है, मतलब फेफड़ों की बाहरी परत में सूजन। ये एक बहुत ही क्लियर सिग्नल है कि अंदर कुछ तो गड़बड़ चल रही है। ठीक है, हमारी जासूसी में अगला सुराग है फाइन क्रैकल्स। ये ना तेज हाई पिच वाली चटकने जैसी आवाजें होती हैं और ये ज्यादातर तब सुनाई देती हैं जब हम सांस अंदर लेते हैं। ये आवाज कुछ याद दिलाती है, जैसे वो सुबह के नाश्ते वाला सीरियल होता है ना, स्नैप क्रैकल पॉप। ये आवाज तब आती है जब फेफड़ों की जो सबसे छोटी हवा की थैलियां होती हैं, एल्वियोली, वो किसी लिक्विड की वजह से चिपक जाती हैं। और फिर जब हम सांस लेते हैं तो वो अचानक से पॉप करके खुलती हैं। तो ये पॉपिंग साउंड्स हमें क्या बताती हैं? कि प्रॉब्लम जो है वो फेफड़ों के काफी गहरे हिस्सों में है। मतलब वहां या तो सूजन है या फिर कोई फ्लूइड जमा हो गया है। ये वाकई एक बहुत स्पेसिफिक क्लू है। चलिए, अब हमारी जासूसी एक नया मोड़ ले रही है। सूखी आवाज़ों से हटकर अब हम उन गहरी और गीली आवाज़ों पर ध्यान देंगे जो फेफड़ों में किसी लिक्विड या रुकावट का इशारा करती हैं। आगे बढ़ने से पहले 1 मिनट रुकते हैं और एक बहुत ज़रूरी फ़र्क समझते हैं। हमने अभी अभी फाइन क्रैकल्स के बारे में जाना, याद है? वो तेज़ पॉपिंग साउंड। अब हम बात करेंगे कोर्स क्रैकल्स की, जो धीमी और गड़गड़ाने वाली होती हैं। दोनों में वाकई ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो ये कोर्स क्रैकल्स जो हैं, इनकी पिच कम होती है और ये ज़्यादा देर तक टिकती हैं। आवाज़ काफ़ी गीली और बबली होती है। ऐसा लगता है जैसे हवा किसी गाढ़े बलगम से होकर गुजर रही हो। इसकी आवाज़ भारी और गड़गड़ाने वाली होती है। कल्पना कीजिए कोई फावड़े से पत्थर उठा रहा है। वो जो भारी सी आवाज़ आती है, ये फाइन क्रैकल्स की हल्की पॉप वाली आवाज़ से बिल्कुल बिल्कुल अलग है। और ये गड़गड़ाहट वाली आवाज़, ये क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस या निमोनिया जैसी सीरियस कंडीशंस का संकेत हो सकती है, जहां एयरवेज यानी हवा के रास्ते बलगम से भर जाते हैं। हमारी लिस्ट में अगला सुराग है रुंकाई। ये भी एक लो पिच साउंड है, लेकिन ये चटकने या बबलिंग जैसी नहीं है। नहीं, ये एक लगातार गड़गड़ाहट या घरघराहट जैसी है। इसे याद रखने का सबसे आसान तरीका? बस खर्राटों के बारे में सोचिए। हाँ बिल्कुल, ये आवाज़ एकदम वैसी ही लगती है जैसे कोई सीने के अंदर से खर्राटे ले रहा हो। तो ये रोंकाई हमें बताती है कि फेफड़ों के जो बड़े वाले एयरवेज हैं, उनमें बलगम या सूजन की वजह से कोई रुकावट आ गई है जो हवा के रास्ते को सिकोड़ रही है, ठीक वैसे ही जैसे खर्राटों में होता है। अब हम उन सुरागों की तरफ बढ़ रहे हैं जो एक अलार्म की तरह बजते हैं। ये हाई पिच वाली आवाज़ें एक तरह की इमरजेंसी वार्निंग है कि हवा का रास्ता खतरनाक हद तक संकरा हो गया है। वीजिंग, ये शायद फेफड़ों की सबसे जानी पहचानी आवाज़ों में से एक है। ये एक लगातार म्यूजिकल सीटी जैसी आवाज़ है और ये तब पैदा होती है जब हवा बहुत ही तंग रास्तों से गुजरती है। हाँ, ये बिल्कुल सीटी बजाने जैसा ही है।
सोचिए, जैसे हम अपने होंठ सिकोड़कर हवा निकालते हैं तो सीटी बजती है, ठीक उसी तरह जब फेफड़ों में हवा के रास्ते सिकुड़ जाते हैं तो ये वीजिंग की आवाज आती है। और ये सीटी जैसी आवाज अक्सर अस्थमा या क्रॉनिक एम्फाइसेमा जैसी बीमारियों का संकेत होती है। इन दोनों ही कंडीशंस में एयरवेज सूजकर संकरे हो जाते हैं। और अब हमारी जासूसी का शायद सबसे खतरनाक सुराग, स्ट्रिडोर। ये एक तीखी, तनाव से भरी हाई पिच वाली आवाज है और ये सांस लेने में एक बहुत ही गंभीर रुकावट का संकेत है। इसकी आवाज एक सील के भौंकने जैसी होती है। हाँ, सुनने में अजीब है, पर यह तुलना एकदम सटीक है और ये ऊपरी एयरवे यानी गले के पास एक बड़ी रुकावट का संकेत देती है। ये याद रखना जरूरी है, वीजिंग फेफड़ों के अंदर से आती है, लेकिन स्ट्रिडोर गले के ऊपरी हिस्से में, जैसे कि हमारी सांस की नली में, रुकावट का संकेत है। और हाँ, ये एक मेडिकल इमरजेंसी हो सकती है। तो हमने सारे सुराग इकट्ठा कर लिए हैं। अब वक्त है इस पूरी केस फाइल को एक साथ रखकर देखने का। तो ये रही हमारी पूरी पड़ताल का सार। प्लूरल रब यानी बर्फ पर चलने जैसी आवाज जो सूजन बताती है। फिर है फाइन क्रैकल्स, वो पॉपिंग वाली आवाज जो लिक्विड का इशारा है। कोर्स क्रैकल्स मतलब पत्थर उठाने जैसी गड़गड़ाहट, ब्रोंकाइटिस का संकेत। और आखिर में स्ट्रिडोर, वो सील जैसी आवाज जो एक बहुत गंभीर रुकावट की चेतावनी है। तो ये है फेफड़ों की भाषा के लिए एक तरह की डिकोडर गाइड। तो देखा, फेफड़ों की ये आवाजें तो बस एक छोटा सा उदाहरण है कि हमारा शरीर हमसे लगातार बात कर रहा है। जरूरत है तो बस ध्यान से सुनने की। जरा सोचिए, हमारा शरीर और न जाने कौन कौन से रहस्य खोलने का इंतजार कर रहा है। ये एक ऐसा सवाल है जो हमें सोचने पर मजबूर करता है। सुनने के लिए धन्यवाद।